दोस्तों, अगर आपके घर में भी छोटे बच्चे हैं और अक्सर उनको खाँसी हो जाया करती है, तो वीडियो में दिख रही ये दवा टिक्सिलिस सिरप उनको खाँसी जैसी गंभीर समस्या से दूर कर देगी। टिक्सिलिस सिरप जो है एबोट कंपनी का एक प्रोडक्ट है जिसके 60 एमएल की एक पैक की कीमत ₹112 है। ये बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है जो कि सूखी खाँसी में बच्चों को बहुत ज़बरदस्त तरीके से लाभ पहुँचाता है। इसमें डेक्स्ट्रोमेथार्पन हाइड्रोब्रोमाइड पड़ा हुआ है 5 मिलीग्राम की मात्रा में और क्लोरफेनेरामाइड मैलिएट 2 मिलीग्राम की मात्रा में पड़ा हुआ है। यह 2 साल से लेकर जो है आप 5 साल के बच्चों तक जो है आसानी से इसको दे सकते हैं जो है 3 एमएल से लेकर 5 एमएल या उससे भी अधिक मात्रा में जो है दिन में 3 से 4 बार जो है आप इसकी मात्रा दीजिए जो है इससे बच्चों को बहुत ही ज़बरदस्त लाभ मिलेगा।